सकाळे भोर भोर आमको खबर मिलला कि किसी लोक किसी कफ सिरप नहीं के आसुचंती ह्यूज अमाउंटर तो पुलिस से खबर पाई तुरंत जाइए जो अंचल अनलोड हम बोलिक आम पाखे खबर था तुरंत जाइए जगह पहुँचला से बेसी बड़ा अंचल सेठी जिते को पुलिस जाई पहुँची अलरेडी गाड़ी गुड़ा अनलोड करके पड़ी जाइए तो तापर जो किसी लोक से रुंड होते से देखिए पुलिस जो से जगह तुरंत पहुँचला तो सेठू 3 जन को धरवे काबू कर सक्षम है बाकी किसी लोक से पलैले आती आम कफ सिरप से सीज होता से इमिडिएटली सेठू एक्जिक्यूटिव मजिस्ट्रेट को डाकी समस्त प्रकार खानतलाइज कर आक्यूज 3 जन को अरेस्ट करागला एवं तापर कफ सिरप आम सीजर करागला 1970 बोतल सिल्ड बोतल कफ सिरप सीजर होती से घटनास्थल गोटे बुलेट मध्य सीजर होती गोटे स्कूटी सीजर होती जो कि कफ सिरप लोड होता एवं 2टा मोबाइल सीजर होती से आक्यूज मान सहित 10 पैकेट आम नाइट्रोसन टैबलेट सीजर होती जो कि माने 1000 टैबलेट अच्छी एगुड़ा सब निशापाई सेगुड़ा सीजर हुए से निशा करती युवा खाई से अधिका मात्रा जो खाइले से निशा हुए से ह्यूज क्वांटिटी सब जिन इलिगली ट्रांसपोर्टेशन आनुमानिक मूल्य पाखापाखि 2.5 लाख रू 3 लाख टका हम बहुत गुड़ा केस आमर आमर स्पेशल स्क्वाड गठन कर नियमित भाव में आम जांच चली कौन प्रकार खबर पाइले भी आम तुरंत से जगह रेड करुँ भविष्य बारंबार एमती रेड कर खबर पाइबू तुरंत रेड कर एक्शन